नमस्कार दोस्तों, आयुर्वेद ब्यूटी टिप्स में आपका स्वागत है। अगर आप मोटापे से परेशान हो और आपके शरीर में चर्बी की मात्रा काफी ज्यादा बढ़ चुकी है और उसकी वजह से आपको चलने फिरने में, उठने बैठने में काफी ज्यादा प्रॉब्लम होती है और आप अपने वजन को जल्द ही कम करना चाहते हैं और वो भी बिना किसी साइड इफेक्ट के, तो आज हम बात करने वाले हैं ऐसे कैप्सूल के बारे में जो आपके वजन को जल्द ही कम कर देगा और वो भी बिना किसी साइड इफेक्ट के। तो दोस्तों, ये है नेचर श्योर अग्नि मंथन का वेट लॉस फॉर्मूला। अगर आप मोटापे से परेशान हो और आप अपना वजन जल्द ही कम करना चाहते हैं, वो भी बिना किसी साइड इफेक्ट के, तो ये कैप्सूल आपके लिए सबसे ज्यादा बेस्ट साबित होने वाला है। तो चलिए जानते हैं इस प्रोडक्ट के बारे में कि आपको इसका किस तरीके से यूज करना है जिससे कि आपको जल्द ही रिजल्ट मिले। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं हम इसके इंग्रेडिएंट के बारे में। तो दोस्तों, इसमें सबसे मेन इंग्रेडिएंट यूज में लिए गए हैं वो है अग्निमंथा और शिलाजीत। दोस्तों, दोनों ही इंग्रेडिएंट बिल्कुल ही आयुर्वेदिक हैं और आपके मोटापे को कम करने और आपके शरीर की चर्बी को कम करने में बहुत ही ज्यादा लाभदायक होते हैं। और ये प्रोडक्ट आपके शरीर के लिए 100% नेचुरल और सेफ है। इसे यूज करने से आपके शरीर पर किसी भी तरह का कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होगा और आपको जल्द ही काफी अच्छा रिजल्ट अपने शरीर पर देखने को मिलेगा। और अब दोस्तों, इसे यूज करने की बात करें तो इसका यूज आपको खाना खाने से पहले करना है। खाना खाने से आधे घंटे पहले आपको इसका एक कैप्सूल ले लेना है और उसके बाद आपको खाना खाना है और इसी तरीके से आपको इसका शाम को यूज करना है। अगर आपका शरीर ज्यादा ही मोटा हो और आपके शरीर में ज्यादा ही चर्बी की मात्रा हो तो आप सुबह खाना खाने से पहले 2 कैप्सूल इसके यूज कर सकते हैं और शाम को भी आप 2 कैप्सूल यूज कर सकते हैं। इस तरीके से अगर आप इसका रेगुलर यूज करेंगे तो 15 से 20 दिनों में ही काफी अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। तो दोस्तों, अब बात करते हैं कि इस टेबलेट्स का किसको यूज नहीं करना है। तो प्रेग्नेंट वुमेन को इसका यूज बिल्कुल भी नहीं करना है और जो छोटे बच्चे हैं उनको भी इसका यूज नहीं करना है और जो लोग पहले से बीमार हैं और वो किसी दूसरी मेडिसिन का यूज कर रहे हैं तो वो भी इसका यूज बिल्कुल भी मत करिएगा। और अगर आपके शरीर में किसी भी तरह की कोई भी प्रॉब्लम नहीं है और आप मोटापे से परेशान हो और आपके शरीर में चर्बी की मात्रा ज्यादा हो तो आप इसका बेफिक्र होकर यूज कर सकते हैं। बॉयज और गर्ल्स दोनों ही इसका यूज कर सकते हैं। ये 100% नेचुरल है और इसका रिजल्ट आपको जल्द ही देखने को मिलता है और वो भी बिना किसी साइड इफेक्ट के। आप चाहें तो इसका यूज करने से पहले अपने डॉक्टर से भी सलाह ले सकती हैं। इसी के साथ ही दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप लाइक कीजिए, अपने दोस्तों रिश्तेदारों के साथ शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नया नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद दोस्तों।